है गाइस, आप देख रहे हैं हमारे ऑल इन वन सर्विस चैनल। हमारे इसमें एक ट्रांसफार्मर प्रॉब्लम था, आपको हम दिखा रहे हैं। इसमें हम डिसोल्डिंग पहले कर चुके हैं और ये हमारा ट्रांसफार्मर जल चुका है। इसको हम कॉइल माइनिंग करेंगे। अब ये देख सकते हैं हमने कॉइल माइनिंग कर चुके हैं। हम ये हमारा ट्रांसफार्मर, इसको हमने सही तरीक़ा से इसको सही पॉइंट भी इसको लगाना है। इसे हम सेटिंग करते देखिए, ये हमारा सही तरह से लगाना है। ये हमारा तार है, इसको हम बारीक बारीक सेटिंग कर लेना है। इस तरीके से सेटिंग करना है हमको। ये हमारा नेगेटिव पॉइंट है जो ट्रांसफार्मर से आउटपुट होकर जाता है और बोर्ड से भी ये न्यूट्रल पॉइंट लगा रहता है। ये हमारा 4 ओम का तार है। ये हमारा 8 ओम का तार है। ये हमारा 16 ओम का तार है जो बॉक्स में जाता है। ये हमारा इनपुट का तार है जो 100 ओम में जाते हैं, 100 वोल्ट में यूज करता है। तो ये हमको पॉजिटिव पॉइंट इसको कनेक्ट कर लेना है। इसको आप इस तरीका से सेटिंग कर लेना है। रुक सोलिंग तार को सेटिंग कर लेना है, सोल्डिंग कर लेना है। इसको भी सेटिंग कर लेना है। अब लाइन डालेंगे। हमारा एसी लाइन आ चुका है, आप देख सकते हैं मीटर में आ चुका है। हमारा मीटर चालू है। देखिए हमारा बोल रहा है, मीटर इंडिकेट कर रहा है।